अबे कहाँ रह गया था बे? बाबा को बुलाने गया था, अकेले आया है। बाबा बोले तुम चलो हम पहुंच रहे हैं। देखा बाबा, ऐसे ही सबको परेशान करता रहता है, कभी इसके ऊपर कभी उसके ऊपर। इसका खांसी किसी तरह से ठीक कर दीजिए। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? और अभी तो रुको। अरे खतरनाक लोग हैं। अब बस खाली एक बार ये ताबीज इस गले में बांध दो, फिर देखो खांसी का। अबे उधर उधर उधर। देखा बाबा, कितना खतरनाक खांसी है। इसको ताबीज पहना दीजिए किसी तरह से बाबा। चलो भाई देखो अब मैं क्या बाबा बाबा